लेकिन ये काम हम दोनों का है। तुम पास वाले दरख्त पर बैठना, मैं तंदूर के पास छुप जाऊंगा। जब भी तंदूर वाला इधर उधर हो तो तुम ऊंची आवाज से चिल्लाना शुरू कर देना। मैं समझ जाऊंगा कि तंदूर वाला कहीं चला गया है तो मैं उधर से रोटी चुरा लाऊंगा। हाँ, अगर तुम सच कह रहे हो तो चलो, जल्दी से चलो। और वो पास वाले गांव की तरफ चले जाते हैं। चिड़िया दरख्त पर बैठ जाती है और कौवा तंदूर के पीछे छुप जाता है। जैसे ही तंदूर वाले का ध्यान इधर उधर होता है, चिड़िया जोर से चिल्लाना शुरू कर देती है। कौवा जल्दी से एक रोटी उठाकर उड़ जाता है और